गाइस, आज मैं अपने खेतों में आई हूँ। देखिए ये बहुत ही अच्छे कचरे हैं। देखो ये है और यहाँ पे छोटे छोटे हैं। जो हमारी दादी माँ लड्डू बनाती है। देखिए ये तिल के छोटे छोटे फूल हैं। देखिए इन तिलों में तिल निकलने वाले हैं बहुत जल्द। और देखिए वो हमारी मुँह और ये हमारी काजले भी लगे हुए हैं थोड़े बड़े बड़े। देखो ठीक और